कुछ सिया, जी। आज से अलीना हमारी हुई। यार, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है। What happened? एवरीथिंग इज ओके? नो, मुझे लगता है कि सुबह जब मामा जा रही थी ना तो खान साहब को लगा कि मैं भी उनके साथ जा रही हूँ। मेरी रूम की चाबी नहीं है, उन्होंने अपने पास रखी होंगी यकीनन, और वो तो अब शाम को वापस आएंगे। चलो कोई बात नहीं, फिर कभी सही। आई एम सो सॉरी। हाँ, मैं तुम लोग को नेक्स्ट टाइम इनवाइट करूंगी ना तो फिर जरूर दिखाऊँ। Sure, why not? अच्छा, तुम लोग कुछ ले क्यों नहीं गए हो? ये लो, सारा। थैंक यू। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप माइंड ना करें तो। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। आप कहिए, क्या बात है? दरअसल अली की ख्वाहिश है कि वो अलीना से फोन पे बात कर ले।